ये विंडो एसी है, इसके अंदर कूलिंग की प्रॉब्लम आ रही थी, तो हमने चेक करा तो लीकेज थी इसके अंदर। कंप्रेसर के पास का भी टाँका लीक था और कूलिंग कॉइल आपने देख ली है कितनी लीकेज थी, और एक कंडेंसर में भी लीकेज था। कुल मिला के 6 लीकेज थी, रिपेयर कर दी हमने। फिर ये कोटिंग है, इससे हमने अच्छे से कोटिंग कर दी है इसे, कॉइल को, पूरे एसी को कवर कर दिया है कोटिंग से। फिर 500 psi प्रेशर डालकर चेक कर लिया है, कहीं पे भी लीकेज नहीं है। अब वैक्यूम करके इसके अंदर गैस डाल देंगे। बाकी आप बताना आप कितने psi प्रेशर डालकर चेक करते हो। हम तो हमेशा 500 psi प्रेशर डाल के चेक करते हैं।